हेलो दोस्तों, एक बार फिर पुनः स्वागत है मेरे और एक नई वीडियो में। और बताइए आप लोग कैसे हैं। हमें उम्मीद है आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और दोस्तों देखिए, इधर सरसों के रंग पियर वाली साड़ी है। और गटई एकदम बढ़िया से बैठ गई है, एकदम जुकाम बहुत तगड़ा हो गया है। और सर टक टक्कल ना है, सब बाल वाल एकदम गायब है सर से, उड़ गए। अरे फिर आए, ये अपन खेती है ना, ये थोड़ो है कि नहीं आए। को आ रहे ये लड़के के दादा लड़की के आर्यन का होत बा भैया। कहते हैं आर्यन, आर्यन का देखा का करते हैं, देखा कैसे नाक करते हैं, साफ करते हैं बेन के लाग जाए ना सही। साफ बहुत न करा रहा था कुछ बा का नाम का। वो देखा ड्रप वो फिर भुलाई गए लावे क्या ड्रप। अंदरन देखा ये लाल लाल है बड़ी से। हां लाल लाल वो पिराते बा मुझे घाव इसके लग थोड़े के तो दवाई सूखे वाली दवाई दे दे। नहीं चपका उपकार हाथ में वही का करे भाई कब वो इधर जाए कब। देखा भैया, इस चकिया आएगी बा। अब ऐसे दाल दरक है ये बाकड़ा अच्छा लागत बा। बड़का वाला फुटबे न करे, उसे ढंगलिया जाए हमने। वो भैया सिरप उठा लो सिरप। अरे नहीं नहीं पी ले, देखा इनके सिरप वो कहाँ वाला मुंह पी लिए पी ले का पलझाएग ना, सिरप पिए के पड़े भैया, सिरप पिए बहुत जरूरी बा। हमरे खांसी आ जात बा, सिरप वाला दे तो कहाँ बा ये के ड्रॉप कौन ड्रॉप ट्यूब। अच्छा ड्रॉप दुखाते वो देखा धरे रहे तो को धय दे निकाल के। कुछ पिरात बा का हैं तब का इठी लोग दीदी हैं सुई बा को लगा दी ना, सुई लगवा दी को आरन तेरे सुई लगवा दी। और पिरावो करे सुई भैया, मतलब सुई लगवा ले बा चाहे पिराए चाहे ना पिराया। हम्म, चलत बा की मिला ना यही तो होत रहा था। देखा भैया ये सिरप है, इस सिरप चलते पिए आर्यनो पिए। अब आर्यन जल्दी आवा, मारबो कर तू कह देखा इनके खांसी आवत रहे थे। अगर न पिया तो जाने रहा तू पिठिया तहार कानों लाल कह दिए। काहे ना लाल कर लेकिन आवा आओ जल्दी आवा आओ निकाला तो ला खोल के दे तो पी ली। कथे दो दे तो चलते भैया देखा सिरप पिए कैसे कैसे 10 ml। अरे इतना ये ना ठीक है आराम हो
न पीत बा न कुछ बा। चला आवा कहा दही देखियो एकदम थोड़े बा पीला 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 जबरदस्ती जबरदस्ती ऊपर गिर जाता कि नहीं मुंह पे जल्दी पीला पीला तुरंत मिले तुरंत कुछ मिल जाए बे। 2 रुपये था पहले हाँ हाँ चल चल पहले पिया हम पिया गिरा अब मार दे। दू ना तू 5 रुपया ले लिया अभियान बट के ज्यादा पैसा देता 30 रुपए के आधा किलो हैं महंग मुझे को खा रहे हो ये अब कर ले ना सृष्टि ला महंग देते हैं कहा पता ना 30 रुपए बहुत दिन आ रहा है। 25 रुपये का कहते हैं लेके आओ क्या तो ये दुकान लाइक ना हां भाई पिए दिए काट के यहां काटे वाला हरियर की का हरियर की डाल दियो हां वो कहां गए बाबू बाबू जाना थे बनवाए माइक्रोवेव का हरियर पिया पे ये सब्जी उस दिन पड़ा था बड़ी खा ली उसमें देखिए भैया सफाई खूब ज्यादा हो रही है एकदम बिना कहे सब कुछ साफ सफाई हो जा रहा है आज पता नहीं क्यों है कुछ कहना किसी को नहीं पड़ रहा है सब देखिए एकदम साफ एकदम जुटे हुए हैं। अगर इस तरह से रोज सफाई हो तो एकदम घर हमेशा चमकता रहेगा लेकिन बस कभी कभी होता है सफाई ऐसा।